Yes. मेरी आवाज आ रही है नहीं आ रही है? प्लीज कम्युनिकेट टू मी। आ रही है मैम आवाज में? ऑडिबल? नाउ वी आर स्टार्टिंग वीएलएसआई डिजाइन सेकेंड यूनिट रिमेनिंग टॉपिक्स। सो टिल नाउ एज वी डिस्कस वी कंप्लीटेड द पर्टिकुलर। माय स्लाइड्स आर विजिबल टू यू? से यस और नो? स्लाइड्स आर विजिबल? Now slides are visible. Bhavna, Mohit, slides are visible or not? Yes, ma'am. Okay. बीच बीच में बोलते रहा करो। It give me sense that you are awakened. Okay. So till now fabrication and all derivation part has been completed of our the second unit of VLSI design. Today we are starting the particular parameters that we are going to finish within a 5 minutes. After that we will study higher order effects, which all are one to one correlated. By some and another way their little bit description is changed and their name got changed. But yes, of course, one or two higher order effect could be asked in your main examination. So once again, we are repeating the same thing for a while. Like, what is my metal oxide semiconductor field effect transistor? That is a type of transistor used for amplification or switching electronic signal. So this is my MOS, and as far as NMOS and PMOS is concerned, NMOS indication is like this, and for PMOS, one bubble used to be there. This is my source, drain, and this is gate. Fine. This is all about the basic description of MOS. That MOS drive with four terminal device, that is gate, drain, source, and one substrate is there, or a body contact. This body contact, if you are clear, while I was explaining you the fabrication part, so we form the gate of polysilicon and source and drain by the N or P type diffusion impurities. By side, once Vandana asked me, what is that particular NMOS diffusion ke paas humne PMOS kya liya hai? So that particular is nothing but a body contact or a substrate. That is why my MOSFET is a four terminal device. और उसकी जो अपन कहना चाहिए diffuse करते हैं, वो सबसे last में before metallization हम उस substrate या body contact को diffuse करते हैं. Fine. प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस की जहां तक हम बात करें, देर आर सो मेनी, बट यस ऑफ कोर्स एज अ स्टैंडर्ड व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट मॉसफेट, इट इज अ थ्री टर्मिनल डिवाइस विद सोर्स ड्रेन एंड गेट टर्मिनल. फाइन. नाउ बेसिक उसकी बात करते हैं, तो हम इन तीन टर्मिनल और इनके जो भी वोल्टेज और सप्लाई करंट जो भी अप्लाई है उसकी बात करते हैं. बट अगर हम डेप्थ में इसके जाते हैं, तो मॉडल पैरामीटर्स ऑफ मॉसफेट जो है वो क्या है? एक तो है चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन एंड अनदर इज अ ट्रांसकंडक्टर. ठीक है. नाउ ऑलरेडी वी हैव बीन डिस्कस अबाउट द ट्रांसकंडक्टर्स थोरली. वंस अगेन वी आर जस्ट रिकॉलिंग, बिकॉज ऑन हायर ऑर्डर इफेक्ट कैपेसिटेंस इफेक्ट ये है, हम कर चुके हैं. जस्ट आपके रिविजन के लिए मैंने तीन चार स्लाइड और इसमें डाली है. It is understood by all of us, GM is del ID upon del VGS. Fine. And if I will write in the forms of IDS formula with respect to differentiation with VGS, then the formula is mu n C0x W by L VGS minus VTH 1 plus lambda. Lambda is my constant. VDS minus VD set. Set stands for saturation. We further modified it and we get this form. ठीक है. लॉन्ग चैनल के लिए रहता है और शॉर्ट चैनल के लिए रहता है. आई जस्ट रिकमेंड यू टू राइट डाउन दिस बोथ द फॉर्मूला. ये तो ठीक है.
So write down this long channel MOSFET formula, this both one and short channel. Some or another where in a short channel effect or hot electron effect, it is going to be impact. Just to see that transconductance depend on what? If I am talking about short channel MOSFET, then we said W means width, C0X, 1 plus lambda, VDS minus VD set. This is drain to source voltage and this is drain to source saturation voltage. Okay, same for long channel, it is going to be like this. These two I'm telling you to write down because by next to this we will going to discuss channel length modulation. Eyes are not visible. Yes, beta. Slides नहीं दिख रही हैं? Yes, ma'am. Now. Now slides are visible. Okay. Whenever some problem used to occur, please do inform me. Na, voice is audible. Slides are visible now. Because, yes, ma'am. Yeah. Because today we will try to finish as much as effects are possible. As the month end is about to come and अपनी ये यूनिट हुई नहीं है अभी तक ठीक है ये फॉर्मूले लिख लो लॉन्ग चैनल और शॉर्ट चैनल के Now write down the next topic, that is channel length modulation. What we mean by channel length modulation? Before that, explaining this, this diagram is going to be. It will take a long time to draw, so better you will take the screenshot. Okay. Basically, yep. And इस ट्रांजिस्टर में देखो पर्टिकुलर हमने क्या किया है पी टाइप का हमारा सब्सट्रेट है एन टाइप इम्प्योरिटी है दिस इज अ एन मॉस ट्रांजिस्टर एन चैनल मॉसफेट फाइन व्हाट इट इज शोइंग यू दैट व्हेन माय वीजीएस इज ग्रेटर देन वीटी नॉट मींस थ्रेशोल्ड वोल्टेज से जब मेरा गेट टू सोर्स वोल्टेज हायर हो गया है इन दैट केस हाउ द चैनल इज स्क्वीजिंग That particular length is L. How it get going to change by? ये पूरी जो length है यहाँ से यहाँ तक that is L. और जो change जैसे ये जैसे जैसे हम reverse bias voltage apply करते हैं तो ये channel यहाँ से कीज होके यहाँ तो पहले L length थी अब L dash हो गई. So L dash is nothing but L minus del L. Fine. That is the same thing which it represent. Like when I am applying the reverse bias voltage, see at the edge of saturation when drain to source voltage reaches saturation, inversion layer charges at drain and becomes zero. And we can approximate inversion layer charge at the drain and by this. Now, जब हमारा VDS जो है drain to source voltage
वो सैचुरेशन वैल्यू पर आ जाता है तो चैनल इज पिंच्ड ऑफ एट द ब्रेन एंड एंड इंक्रीज इन ब्रेन टू सोर्स वोल्टेज रिजल्ट इन इवन लार्जर पिंच्ड ऑफ पोर्शन ऑफ द चैनल. इफेक्टिव चैनल लेंथ इज रिड्यूस बाय एल माइनस डेल एल वेयर डेल एल इज द लेंथ ऑफ चैनल. द पिंच ऑफ पॉइंट मूव्स फ्रॉम ड्रेन एंड एंड चैनल टुवर्ड्स द सोर्स एंड विथ इंक्रीज वीडीएस एंड ग्रेजुअली हम और इसको कीज करते हैं तो चैनल जो रहेगा वो अप्रोक्सीमेट इज वैलिड इन दिस रीजन एंड दैट इज गिवन बाय आई डी सेट दैट इज म्यू एन सी जीरो एक्स बाय दिस फाइन. एंड फाइनली द इफेक्ट चैनल लेंथ फॉर द मॉस्फेट ऑपरेटिंग इन द सैचुरेशन इज लो एल डैश. शॉर्टन द चैनल इज ऑल्सो नोन एज चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन. Fine, shorten the length is channel length modulation. L dash is replaced by L. In the equation, we can show that computed saturation current using L dash greater than the new ID set computed using L. Fine, I just make you see. After channel length modulation, the current to change हमारा होगा वो del L के respect में ये आ जाएगा. और दूसरी वैल्यू भी इसकी इस तरह से आ जाएगी. सो बेसिकली चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन कुछ भी नहीं है. ऑन द होल इफ यू रिमेंबर व्हेन आई एक्सप्लेन यू एनहांसमेंट मोड ट्रांजिस्टर एक्शन इन दैट थ्री कंडीशन वर देयर. थर्ड कंडीशन क्या थी? एनी हाउ माय वीजीएस इज हायर देन वीटी एंड वीडीएस इज बिकम हायर देन वीजीएस माइनस वीटी दैट इज इफेक्टिव गेट वोल्टेज. फाइन, वो कंडीशन में क्या होता है जब वीडीएस हायर हो जाता है एक लिमिट के बाद आप वीडीएस बढ़ा रहे हो. ओके फाइन, इट विल ग्रेजुअली इंक्रीज बट ये जो चैनल है वो कीज ऑफ होने लगेगा. इसकी जो लेंथ एल है वो नैरो होने लगेगी और इनडायरेक्ट वे में इफ आई वुड एक्सप्लेन यू देन द चैनल विच वॉज एस्टेब्लिश बिटवीन सोर्स टू ड्रेन इट इज गोइंग टू पिंच ऑफ. पिंच ऑफ मीन्स गेट रीड एंड ग्रेजुअली ये धीरे धीरे इतना वाइडर हो जाता है कि ट्रांजिस्टर मतलब एक हायर स्टेज पे आके ट्रांजिस्टर इज गोज टू आउट ऑफ ऑर्डर मींस आउट ऑफ वर्किंग दैट इज कॉल्ड लाइक वर्किंग आउट ऑफ कंडीशन. बट चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन इज नॉट दैट माय ट्रांजिस्टर इज बर्न आउट. इट इज इन बिटवीन कंडीशन दैट चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन इम्पैक्ट यू एज द वोल्टेज इज गोइंग टू अप्लाइड बिटवीन द गेट टू सोर्स टर्मिनल इट एनहांसेस यू ड्रेन टू सोर्स channel value and as the VDS gradually enhances and crosses VD set as it is written now as it is crosses VD set to ye jaise hi VD set ko cross karega to tumhara ye jo channel length yahan thi isse keys hoke aur narrow hoti jayegi and that is called your channel length modulation. Suppose before channel length modulation my ID set is mu and c0x ye hai to iske baad channel length modulation ke baad jo effect aayega wo ye aayega. So I just suggest you to write down before channel length modulation the value of ID. लिख लो ये formula लिख लो. Theory तो you will get. Write down the formula. Have you written better? लिख लिया क्या बेटा? यस
रूम हुआ है। एंड आफ्टर चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन, ठीक है, एल डैश क्या होगा तुम्हारा, दैट इज आई डी सेट विल बी 1/1 डेल एल अपॉन एल म्यू एन सी जीरो एक्स टू डब्ल्यू बाई एल वी जी एस माइनस वी टी नॉट का स्क्वायर। फाइन, दिस इक्वेशन इज शोइंग यू दैट एज द लेंथ इज गोइंग टू कीज ऑफ, लेंथ बढ़ेगी एज अ डिनोमिनेटर में, तो लेंथ जैसे जैसे बढ़ेगी दैट विल राइज योर सैचुरेशन करंट विल ऑल्सो इंक्रीज विथ इंक्रीजिंग वीडीएस सिंस एल डैश डिक्रीज विद द इंक्रीज वीडीएस। इस फॉर्मूले में देख लो डायरेक्ट इनडायरेक्टली इट इज शोइंग माय वी डेल एल और चेंज इन लेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वीडीएस। सो इफ लेंथ इज इफ वीडीएस इज गोइंग टू एनहांस चैनल लेंथ इज गोइंग टू गेट रिड्यूस एंड एज मच एज चैनल लेंथ इज गोइंग टू रिड्यूस माई सैचुरेशन करंट बिकम्स हायर and a limit will reach when the current is become that much that it heat up my device so much and after a limit it used to be go out of order। ठीक है, तो इस पूरी इक्वेशन में ये वाला जो टर्म है फर्स्ट टर्म ऑफ इक्वेशन अकाउंट्स फॉर चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन इफेक्ट। दिस इक्वेशन इज शोइंग द वैल्यू ऑफ आईडीएस with respect to channel length model modulation effect. Is it clear you all of you? ठीक है, now next is oxide related capacitance. So many capacitance we have been discussed, now just उनका एक narration है कि कौन से और further अगर कोई capacitance हम भूल गए हैं वो। So is it okay with you all? My voice is audible? Voice is audible? यस, जल्दी बोलो। वॉइस इज ऑडिबल? यस मैम। ठीक है, यू कंप्लीटेड चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन, यू हैव एनी डाउट? चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन में कोई डाउट है क्या तुम लोगों को? से यस और नो। Okay, now see we are discussing oxide related capacitance. There are basically two overlap capacitance. In case if naam bhi likh loge to bhi bahut hai. One is a CGS and another is CGD. Fine, one is gate to source voltage and another is gate to drain capacitance respectively. If both the source drain region have the same width, the overlap capacitance is going to be इनकी जो वैल्यू होती है दैट इज अगर दोनों का सेम विड्थ है तो सी जी एस इज सी जीरो एक्स डब्ल्यू एल डी एंड सी जी डी इज सी जीरो एक्स डब्ल्यू एल डी, इट विल बी गोइंग टू बी सेम। एंड सी जी एस एंड सी जी डी एंड सी जी बी, वन इज गेट टू सोर्स, गेट टू ड्रेन एंड गेट टू फेज, दीज ऑल आर वोल्टेज डिपेंडेंट एंड डिस्ट्रीब्यूटेड। ठीक है, ये इस तरह से इसको रिप्रेजेंट किया है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ मॉस्फेट कैपेसिटेंस। दिस इज मॉस्फेट, ये सोर्स है, ये ड्रेन है। आई जस्ट सजेस्ट यू टू ड्रॉ दिस, व्हाई इट इज सो, बिकॉज कहीं न्यूमेरिकल या कहीं पर भी अगर आएगा भी तो तुम्हें सपोज ऐसे ध्यान रहेगा कि किस तरह से इसका रिप्रेजेंटेशन करना है।
ठीक है, तो इसमें बेसिकली देखो ये गेट टू सोर्स, ये गेट है, ये ड्रेन है, ये सोर्स है, तो इन दोनों के बीच में जो कैपेसिटेंस रहेगा दैट इज सी जी डी. फाइन, दिस इज सी जी एस गेट टू सोर्स एंड दिस इज यहाँ जो कनेक्ट है ये वाला, ये तो है तुम्हारा सोर्स टू बेस एस बी. ठीक है, सोर्स टू बेस है, ऊपर जो लगा है ये ड्रेन सी जी सी डी एस है, दैट इज ड्रेन टू सोर्स. तो फोर कैपेसिटेंस आर गोइंग टू देयर, दैट इज गेट टू सोर्स कैपेसिटेंस, देन गेट टू ड्रेन एंड दिस. ठीक है, इनकी कुछ कंडीशंस और ये दिए, दैट इज नॉट एक्चुअली इम्पोर्टेंट, मेन थिंग इज दिस टेबल सी जी आई बी सी जी डी एंड सी जी एस. टोटल अगर हम बात करते हैं वैल्यू ऑफ दिस थ्री ऑपरेटिंग मोड्स की, तो कट ऑफ में जो गेट टू बेस वोल्टेज है वो सी जीरो एक्स डब्ल्यू एल होता है, लीनियर में जीरो और सेचुरेशन में जीरो. गेट टू ड्रेन इफ आई एम टॉकिंग अबाउट इन अ कट ऑफ, इट इज गोइंग टू हैव दिस वैल्यू फॉर अ लीनियर this and saturation this. For gate to source capacitance cutoff linear or ये तुम्हें कहीं numerical में अगर काम आती है then you can note it down. Either you take a screenshot or note it down. I am giving you 2 minutes. Next is junction capacitance. This is the particular contact to contact capacitance. Now it comes out to be junction capacitance. Fine. In this regard, junction types jo rehte hain, there are so many like N plus P, N plus P plus, N plus P plus, N plus P plus and N plus P. Oblique mein jis tarah se hain. Types and areas of PN junctions. These are the types. और ये इनके areas होते हैं. Junction capacitance are nothing but N plus region forms a number of planar PN junctions with surrounding P-type substrate. If you remember in your analog electronics, I suppose एक था ना तुम्हें hybrid model करके, उसमें नहीं था कई तरह के capacitance और conductance के derivation वगैरह थे तुम्हें. I suppose it is a third unit. Similarly, when we go in a depth of MOSFET, then we come to know कि कोई भी MOSFET है, अगर उसमें में junction capacitance की detail study करते हैं हम लोग. So basically, 5 types के junction capacitance आते हैं. Either take the screenshot or note it down the types and the area. Particular कोई भी MOS रहेगा उसमें, या तो इसमें से जो भी वैलिडेट होंगे जंक्शन कैपेसिटेंस उसका जो एरिया कंबाइन होगा वो ये रहेगा एन प्लस पी एन प्लस पी प्लस एन प्लस पी प्लस एंड लाइक दिस. ठीक है, ये आई के रिस्पेक्ट में, ये जे के रिस्पेक्ट में. ठीक है, इतना डिटेल में वैसे नहीं आता है बट कई बार न्यूमेरिकल और इसमें स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहता है तो उसके हिसाब से है ये. एंड ऑल जंक्शन आर अज्यूम टू बी अब्रप्ट. फाइन, और वो हमने रीजन्स डिफाइन कर दिए थे. अगर हम बेसिक फॉर्मूला जंक्शन कैपेसिटेंस का देखते हैं तो इट इज एसोसिएटेड विद डिप्लीजन रेयर एंड इट इज डिफाइन एज सी जे इज नथिंग बट चेंज इन क्यू जे अपॉन डी वी. दिस आई विल सजेस्ट यू टू राइट डाउन बिकॉज इन अ मेनियर न्यूमेरिकल समटाइम्स द जंक्शन कैपेसिटेंस कुड बी आस्क्ड. फाइन, सो CG is the differentiation of QG upon this, and if we differentiate the equation, is यहाँ QG और की value रख के हम इसको differentiate करते हैं तो with respect to bias voltage, then the final formula जो हमें junction capacitance का मिलता है वो ये रहता है, that is A under root of epsilon in SI Q by 2
Na Nd Na plus Nd then bracket start 1 upon phi 0 minus b. काफी चीजों की जैसे एक्सेप्टर और डोनर इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू दी रहती है, क्यू एप्सिलॉन एसआई की आपको स्टैंडर्ड वैल्यू पुट करनी रहती है. राइट डाउन दिस फॉर्मूला प्लीज. लिख लिया? Say yes or no beta. Should we move ahead? If you noted down the formula of CJ. Yes? Yes, ma'am. That's it is sufficient. This is standard formula. No need to go in a more depth. Yes, of course, zero bias junction capacitance ki agar hum baat karein. Like yahan par jo formula hai. अगर ये तो है जंक्शन कैपेसिटेंस का, अगर इसमें मैं कंसीडर कर रही हूँ कि मेरा जो बायस वोल्टेज जीरो हो गया है, तो ये चीज क्या हो जाएगी? जीरो. सो इन दैट केस द होल फॉर्मूला इज गोइंग टू लाइक दिस. सो राइट डाउन दिस, द जीरो बायस कैपेसिटेंस इज डिफाइंड. सी जे कुछ नहीं है, बस वो जो अंडर रूट में माइनस वी था इस फॉर्मूले में ये हट गया है एंड द थिंग इज गोइंग टू लाइक दिस. वो तुम कर लेना भले ही. मतलब ये जो है जंक्शन कैपेसिटेंस में, अगर मैं जीरो बायस जंक्शन कैपेसिटेंस की वैल्यू मुझे निकालनी है, वी कीप दिस वी जीरो एंड वी गेट दिस फॉर्मूला फाइनली. ठीक है, नाउ राइट डाउन चैनल रेजिस्टेंस. चैनल रेजिस्टेंस क्या होता है तुम्हारा? दैट इज डिनोटेड बाय आर ऑन एन एंड द फॉर्मूला इज एल अपॉन डब्ल्यू वन अपॉन क्यू ऑन म्यू. दैट इज म्यू इज कैरियर मोबिलिटी इन द चैनल एंड दैट इज सपोज टू बी कॉन्स्टेंट. सो आर ऑन मीन्स चैनल रेजिस्टेंस कैसे स्केल्ड हो सकता है? बाय वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन अल्फा. दैट इज गोइंग टू बी वन. दैट इज नॉट नीडेड टू बी रिक्वायर्ड. राइट डाउन दिस फॉर्मूला. दैट इज चैनल रेजिस्टेंस इज एल अपॉन डब्ल्यू वन अपॉन क्यू ऑन म्यू. ठीक है, क्लियर बेटा? नाउ कम्स स्केलिंग. यहां से अपन नेक्स्ट वीक स्टार्ट करेंगे एंड नेक्स्ट वीक प्रोबेबली दिस यूनिट इज गोइंग टू फिनिश. आज अपन ने क्या क्या देखा? दैट इज वन इज चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन, जंक्शन कैपेसिटेंस, जंक्शन रेजिस्टेंस, other particular your capacitance parameters. Fine, ठीक है. एंड फर्दर अब इसमें जो हमारे टॉपिक्स रह गए हैं, दैट इज स्केलिंग. यानी कुछ नहीं होता, कोई भी कंपोनेंट है मेरे पास, डिवाइस है, उसको मैं किस तरह से ऑप्टिमाइज कर सकती हूँ, स्केलिंग पढ़ेंगे. आफ्टर स्केलिंग योर हायर ऑर्डर इफेक्ट्स विल स्टार्ट एंड देन ओके. ठीक है, now I am taking your attendance in Cisco Webex meeting. Limitation, time limitation is there. So I will end this meeting and again we'll join by 12:05. I will start the meeting for sustainable engineering. Okay, so join in that time. And please turn on your mic. Achal. आचल? यस मैम. अंकित, अश्विन, इन लोगों ने कॉलेज छोड़ दिया है क्या? अंकित, अश्विन, भावना, दिशा, गौरव, जिनिशा,
Present ma'am. कौन दी भावना और जिनिशा मैम जिनिशा ओके भावना भी तो विजिबल हो रही है यस मैम खुशाल कृष्ण गोपाल बघेला एब्सेंट कुणाल मंदीप मंदीप प्रेजेंट मैम नीरज शर्मा नेहा पायल पायल इज देयर नो प्रणव मनारिया प्रवीण गैलो प्रेजेंट मैम हु प्रेजेंट प्रवीण और प्रणव मैम प्रवीण ठीक है प्रणव मनारिया एब्सेंट ओके शिवांगी प्रेजेंट मैम सिद्धार्थ प्रेजेंट मैम सिद्धार्थ तन्मय वैभव मंगल सिद्धार्थ वैभव मंगल एब्सेंट है वंदना मोहित प्रेजेंट मैम मोहित अभी तुम्हारा माइक ऑन ही रखो ठीक है अभी एक बार गूगल क्लासरूम में जाना तुम्हारे लास्ट सेमेस्टर में अपन ने नैनो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जो नहीं बनाया था आई रीनेम्ड इट ठीक है उसमें जाकर तुम लोग देख लेना नेक्स्ट वीक तक मैं असाइनमेंट अपलोड करूंगी असेस हो पा रहा है कि नहीं वो देख लेना ठीक है ओके कृष्ण गोपाल तुम थे क्या हो क्या शो तो नहीं हो रहा है कृष्ण गोपाल तुम्हारी एब्सेंट मार्क है सी अगर कोई स्टूडेंट्स रह जाता है तो वो चैट बॉक्स में लिख सकता है ठीक है फाइन ओके बाय 12:05 वी विल ज्वाइन फॉर सस्टेनेबल इंजीनियरिंग Now I am leaving the meeting. Okay, beta? Vandana, are you there? Vandana? Yes, ma'am, I'm there. Yeah. एक बार Google Classroom में जाकर देखना तुम लोग वो मैंने last वाला classroom rename करके update किया है वो तुम्हारे लोग assist कर पा रहे हो कि नहीं देखो अगर code share करना रहा तो करती हूँ but I don't think it is needed because you all have in that. Fine? Okay. Okay, ma'am. Yeah.